आंनि भिडिअ केडि ब्लगाव नोंथांमोनखौ बरायबाय आरो दिनै जों थांगासिनो दं गारि बाइक सालायगासिनो दिनै जों थांगासिनो दं मा देखायगोन मिथिगौ ना लोगोफोर दिनै जों थांगासिनो दं मा जायगा बेयो बेलुघाट मोनसे मोजां सिनारि मोजां जायगा कार्बिआंलंनि बेलुघाट होननाय जायगायाव जों थांगासिनो दं नोंथांमोना भिडिअखौ नायबाय था मोजां नांब्ला लाइक खालामना हो शेयार खालामना हो साबस्क्राइब खालाम बेल आइकनखौ दाबाय था हो जाहाथे आं जेब्ला गोदान गोदान भिडिअ आपल'ड होयो अब्ला नोंथांमोना बे भिडिअफोरखौ थाबैनो नुनो मोनो लोगोफोर जों थांगासिनो दं बेलुघाट वाटारफल्स दा जों बाइक दोननानै बेयाव बेरायलांगासिनो हाजो सायाव गाखोलांनांगौ बैयाव बाइकखौ दोनबाय बाइकखौ थारमाने बे सायाव लाबोनो एसे गोब्राब जायो बाइकआ उथिनो बेनिखायनो जों बाइकखौ दोननानै बेराय बेराय थांगासिनो दं वाटारफल्स बै नुहुरनायानो दिगदार जायो आरो ना जों बेखौ थाबाय थाबाय थांगासिनो दं वाव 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 क्या नजारा है बेखौनो बुङो बेलुघाट वाटारफल्स बेसेबां मोजां बेसेबां धुनिया गोलैना दं दैया वाव वाव ऐसा नजारा हमने जिंदगी में पहले बार देखा है नायदो लोगोफोर बेलुघाट वाटारफल्स बैयाव सिरियाव गाखोलांनांगौ आई एम एक्साइटेड बहुत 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 ये मजा नायदो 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 बेसेबां बरिया बेसेबां धुनिया मेंलायलायबाय बेसेबां सायाव गाखोबोनांगौ आरो दंबावो बेसेबां गोजौनिफ्राय गोलैयो नायदो इन्टारेस्टिं वाव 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 बै नायग्रा मानसिफोर बिसोरबो बै सायाव मानसिफोर थानायाव जोंबो बेयाव थांनोसै थ' नायबाय थादो नायदो लामाया माबायदि खरंसिंजों थांनांगौ ओरै गाखोनाय ओरै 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 औ औ औ नायदो माबायदि थांनांगौ गाखोलायदो एबार बेनिफ्राय गरम बैयाव जामहोनोसै जाम्पिं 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 हो गया लो कहाँ से कहाँ पहुँच गया अभी कहाँ से कहाँ पहुँच गया हम इधर तो बहुत अच्छा लग रहा है वाओ ओ ये देखो ये देखो ओ माय गॉड क्या कूल वाटर है क्या है ओ हो ठंडा ठंडा जोबोर ठंडा ये देखो आ गया हम इधर ओ बोले मेरा दोस्त कहाँ पहुँच गया जोबोर मेंबाय बेसेबां बरिया माने बेयाव अखा हानाय बायदि एसे एसे सिखुब सिखुब दैफ्रा बिरनानै फैयो ओइ ओइ देहा मोदोम सिलायलांजोब्बाय वो देखो मेरे दोस्त वहाँ पे आ गया वो भी इधर आना चाहते हैं लेकिन आ पाएंगे या नहीं उसके वही समझेगा।
लिए बहुत डिफिकल्ट है, बहुत खतरनाक जगह है। हाँ? पिछला बहुत पिछला गुलिहang nalayan mulai. डेंजरस एरिया है, डेंजरस, कितना डेंजरस है। बैठे बैठे जाना पड़ेगा अभी। बहुत डेंजरस है। और यहाँ से फिर जाएंगे और ऊपर जाएंगे, लेकिन जा पाएंगे या नहीं वो तो बोल नहीं सकते, क्योंकि बहुत डेंजरस एरिया है। हम ट्राई करेंगे जाने के लिए, कोशिश कर रहे हैं, तो देखते रहो। हम जाएंगे डेंजरस एरिया में अभी और ऊपर जाएंगे। यहाँ तो ये तो कुछ भी नहीं, और डेंजरस एरिया है। वहाँ ऊपर जाएंगे, ऊपर ले जाएंगे अभी। ओह माय गॉड, माय गॉड, बहुत और ऊपर ऊपर। ये देखो कितना यहाँ से ऊपर जाना पड़ेगा। उस ऊपर में जाएंगे हम, क्योंकि मेरा एक दोस्त गया है और मेरे एक फ्रेंड को बुलाते। आ जाओ आ जाओ। ये देखो हम और ऊपर जाएंगे। यहाँ से कितना भी डेंजरस क्यों ना हो, हम जाएंगे जाएंगे जाएंगे। ओह मैं थार वाले लोगों। ओ देखो उसको, देखो कितना ऊपर में गया है। अब हम भी जाएंगे। ओह माय गॉड, ओह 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 ओह, ऊपर में जाएंगे। ये लो ये लो ये लो ये लो। वाह देखो मेरा दोस्त लोग नीचे है और मैं आ गया ऊपर, और एक दोस्त तो ऊपर है। मैं उसके साथ जाऊंगा, उसके पास जाता हूँ अभी। देखते रहो। ये देखो कितना डेंजरस, यहाँ से होकर जाना पड़ेगा हमें, अभी से जाना पड़ेगा वहाँ तक। हम जाएंगे, कोई बात नहीं, आप लोग देखते रहो। ये लो ये लो। कितना डेंजरस एरिया है। तो देखो दोस्तों, फाइनली हम भी पहुंच गए हैं यहाँ पे, और देखो नज़ारा, ये नज़ारा कितना मज़ा है यहाँ पे। वो ये देखो, लग रहा है कि बारिश हो रहा है, बारिश, ऐसा लग रहा है कि बारिश हो रहा है। देखो कितना ऊपर से जैसा गिर रहा है। अभी हमारा कैमरा काम नहीं कर पा रहा है। ओ देखो हम फाइनली यहाँ पे आ गया, और मेरा दोस्त ये आ गया। कैमरा काम नहीं कर रहा है, तो पूरा पानी पानी हो गया, मोबाइल भी पानी पानी हो गया, हमारा कैमरा। वो अभी हम बैक कैमरा से आप लोगों को थोड़ा थोड़ा दिखाएंगे। लो नज़ारा देखो, कितना ऊपर से नीचे पानी गिर रहा है। देखो ये देखो, ये देखो, इसी को कहते हैं बेलुघाट, कार्बिआंगलोंग का मोस्ट इंटरेस्टिंग जगह है। देखो देखो हम कितना, बोलो कितना नीचे रह गया, हम कितना ऊपर आ गया। देखो दोस्त लोग, देखो देखो। दोस्तों मेरे साथ आया है मेरे दोस्त ये सानू, और ये उदंगश्री लिटिल, और ये सुमश्री कतार सर मरा है। ये रहा ये मैं, और ये रहा ये
नॉर्मल काकलारी और ये है तुल्लाई बसमतारी। हम सब आया है यहाँ पे वीडियो बनाने के लिए। तो ये देखो बेलुघाट वाटरफॉल्स। दोस्तों मेरे चैनल अगर मेरे वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों को, और बहुत अच्छा लगा तो कमेंट भी करना। हम इतना डिफ़िकल्टी से यहाँ आए हैं आप लोगों के लिए, आपको दिखाने के लिए, तो एक लाइक तो बनता है ना। ओके बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। तो अभी हम नीचे जाएंगे, तो अभी हम मोबाइल ऑफ कर देते हैं। हैव अ नाइस डे फ्रेंड्स।